तो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक टेस्टी सी सैंडविच की रेसिपी, जो आप अगर आपको रात में भूख लगती है ना, तो आप ये आराम से बना सकते हैं और बहुत झटपट बन भी जाता है। तो करने क्या है, 2 ब्रेड के स्लाइसेस लो और एक स्लाइस पे लगा दो शेजवान चटनी और उसमें रखो बॉइल्ड पोटैटोज और आपकी जो भी फेवरेट वेजिटेबल्स है, प्याज, टमाटर या खीरा, जो भी आपको पसंद है वो डाल दो। और फिर उसमें स्प्रिंकल कर दो चाट मसाला, चाहे तो ओरिगेनो और चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं। तो मैंने इसको बस सिंपल ही रखा और इसमें एक साइड पे लगाया मेयोनीज और इसको अच्छे से बटर में सेक लिया एकदम क्रंची करके। और ये देखो मस्त आ गया ना हमारा सैंडविच, और ये खाने में भी काफ़ी टेस्टी था। मतलब अगर आपको रात को क्रेविंग हो रही है कुछ चटपटा खाने की, तो आप ये ज़रूर ट्राई कर सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ओके बाय।